पहले की बात है। सुरघर राज्य में एक बेहद प्यारी और सजीव राजकुमारी रहती थी, आरोही। उसके पास सबसे सुंदर चीज थी उसकी जादुई वीणा, जिसे उसकी माँ ने बचपन में दिया था। हर रात जब पूरा महल सो जाता तो आरोही अपनी वीणा से एक मीठा राग छेड़ती। तभी उसकी खिड़की के बाहर से एक सुनहरी परछाई तैरती हुई आती। उसकी रात की रहस्यमयी दोस्त, एक संगीत परी जिसका नाम था स्वरा। स्वरा केवल तभी प्रकट होती थी जब आरोही अपनी वीणा से सच्चे दिल से कुछ बजाती थी। दोनों हर रात पास की झील पर मिलती, जिसे रागिनी झील कहा जाता था। उस झील के पानी में सितारे झिलमिलाते थे और स्वरा वहां आरोही को जादुई सुरों की दुनिया दिखाती। एक दिन राज्य में एक ईर्ष्यालु संगीतकार आया, राघव तंत्री, जिसे पसंद नहीं था कि एक छोटी राजकुमारी सबसे सुंदर संगीत बजाती है। उसने झील तक जाने वाला रास्ता बंद करवा दिया और वीणा को छीनकर एक अंधेरी तिजोरी में बंद कर दिया। रोही बहुत रोई। उसने बिना वीणा के भी गुनगुनाने की कोशिश की, लेकिन स्वरा नहीं आई। आरोही ने रोते रोते वही सवाल पूछा, स्वरा, तुम कहाँ हो? क्या तुम कभी लौटोगी? जैसे ही उसने यह कहा, अचानक कमरे में उसकी वीणा की एक हल्की आवाज गूंजी और आरोही गायब हो गई। वह अब झील के अंदर के जादुई संगीत लोक में फंस चुकी थी, एक ऐसी जगह जहां सुरों के बिना कोई बोल नहीं सकता था। उस रहस्यमयी लोक में आरोही को 3 कठिन सुरों की परीक्षाओं से गुजरना था। मौन की गुफा, जहां उसे बिना बोले किसी को मुस्कुराना सिखाना था। टूटी हुई तालों का पुल, जहां केवल सही राग से ही रास्ता खुलता। अंतिम सुवर का शिखर, जहां एक अंतिम राग से सब कुछ ठीक हो सकता था, लेकिन सिर्फ कोई और ही गा सकता था, स्वरा। लेकिन स्वरा तो बाहर थी। आरोही ने अपनी आत्मा से वो राग गाया, एक ऐसी धुन जो न कभी सिखाई गई न कभी लिखी गई। वो धुन थी दोस्ती और भक्ति की धुन। और तब झील में हलचल हुई, सितारे झिलमिलाए और स्वरा अचानक सामने आ गई। मैं तुम्हारी आत्मा की पुकार बनकर वापस आई हूँ, उसने कहा। स्वरा ने वीणा की जादुई शक्ति से रास्ता खोल दिया। आरोही और स्वरा बाहर आ गई, लेकिन अब झील हमेशा के लिए बंद हो चुकी थी। आरोही ने अपनी वीणा को फिर से महल में रखा और घोषणा की कि अब हर बच्चा, हर नागरिक संगीत सीख सकता है, बिना डर के, बिना रुकावट के। और उस संगीतकार राघव को सजा नहीं मिली, बल्कि आरोही ने उसे एक मौका दिया अपने गलतियों को सुरों से सुधारने का।